नमस्कार, पंजाब इंजीनियरिंग इंदौर में आपका स्वागत है। ये हैवी ड्यूटी वॉशर मशीन है। इसके अंदर आप वेजिटेबल और सभी तरह के फ्रूट्स धो सकते हैं, साफ़ कर सकते हैं। होटल लाइन, केटरिंग लाइन के लिए आपको अगर फ्रूट्स या वेजिटेबल धोने की आवश्यकता हो तो मशीन आपके लिए बहुत उपयोगी है। ये टब को पानी से भरना होगा आपको और यहाँ पे फ्रूट्स डालना होंगे। धोने के बाद में इसको आप पलटी कर सकते हैं, अपना मटेरियल खाली कर सकते हैं और जो वेस्टेज पानी होगा उसको नल के जरिए बाहर निकाल सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्प्ले के ऊपर नंबर मिल जाएंगे हमारे, इन नंबरों पर कांटेक्ट कीजिए। आपको इसका